खसी बटरू है। ओए खसी बटरू आए बाबा इधर खसी बटरू बिका है। कौन ने है कन्ने उन्हीं घर में जा खा दीजिए। चलो ठीक है और का खसी बटरू अरे कन्ने खसिया बटरू रख ले मिलवे ना करा है। अरे लाइन नया ना भाई रे कोई नया का खसी बटरू हो सब कहाँ चले दोपहरिया वाले सब सुतल उतल है का नहीं उधर ले खेत में जाके पड़ती का मालिक जी। हाँ ठीक है ठीक ठीक है गया खसे चली बेचे बहुत ठीक है हो हाँ दा हाँ लागत है मैं ठीक है रे ठीक हो रे इधर हाँ आवाज बेचना है खसी बटरू इधर तने ओने चमटोलिया देने अरे आई में चल दिया ने वो नीचे में गली में चिना ना हमरा तू खा कपड़ा तो जल्दी आओ यार चलते इन्हें खांसी ले आइबे कहना है यार इन्ने घुमा मुंह में साला मुंह दे हवाई मालिक जा भाई रुका और लिया रुका जल्दी आओ। हाँ मालिक जी बोला बेचना खासी बटरू बेचले तो आई है पहले साइकिल लगा साइकिल में तो लगे भी पड़ला लगाओ ना हो साइकिल लगाओ लगा दी के तो खांसी पटू ले गए तू लड़वा में छुआ बच्चे के हाथ में खासी कैसे दिखावा था ना खांसी टका टाक खांसी आओ लेना हो तो बोल ना दिखावा था ना सारा रेट लगे भाई हमरो कर लेना हो लेना था ना यहाँ दाम पहले बोल देता देखे वो माल दाम हम बोल तोड़ चीज है तू दिखाओ दाम बोला लगता हो 6320 पे लगता हो। पहले माल दिखावा कैसन माल है कैसन खांसी है कितना वजन होता है। अरे भाई तो तू ले मी ताना पहले हो ले मी सही लेवल ऑल है पैसा हो जे भी मैं भैया लेके नहीं इसी लिए ठीक है चल दिखाओ चलिए आओ चल ले पड़ जेते बउआ। अच्छा चला तो हमें बहुत लत फोड़ा दे में ये मोड़ के गाड़ फाड़ दे ना मालिक जी देवी की ठीक है चल दिखाओ यो रे चकला चल चला कितना दूर है मालिक जी चले ना हो अभी जे ना किसी वाला लगाई मैंने कचरा फजरा वाला रोड लगा है साइकिल लगा जाओ अबे कचरा फजरा है मालिक जी कचरा तो भाई यार लगाई में साइकिल भाई जे साइकिल ले लगा दिया है लगा छोड़ी ना भाई यहां लगा चुरा ले तो फिर कोई गरीब आदमी मालिक जी खांसी खरीदे वाला लगा ना लवड़ा घोट मार रहा साइकिल लगा ले इसके ले चल जे भीतर लगा खांसी तरह लेना जो होला साइकिल वाले लगा ये लगा चल चल रे उन्हें मिल जी ना हां मिले जी था चलो कितना दूर है मालिक जी चलना है जाई हो अगले बगले में आओ अरे बड़ी दूर लगा धूपा में जाए पड़े मालिक जी देख चलवा लगा खेंगे लगा हम लोग के लिए मालिक जी हम लोग लगे आओ खेबा हां लगा ये लगा हां सब खेलिए तकरार हो तोरे संग जे बादल हो ये जे मालिक जी ए जाओ अबे ना हां ए जे हो अबे ना हो चला आओ बाबा भी इधर आओ यही खासी है मालिक जी हां यही है यही है अरे चलो को जो वो तो ना हम सब करने के रहे या हम अरे मालिक जी एक रंगा है या लचित रंगा फिर रंगा लगा बा हां एक रंगा ना है अरे छूना ना लेना तो नहीं है इसी छू के ना नहीं है तो भी काला जरा रे मना कर सकता तू अरे मालिक जी एक रंगा है ये ना अगर रेट कम की लगता बा रे हटे कोई ना बोली है अब वजह किसी कर सकती या आओ यार तो ठीक है बोल रहे हैं लेकिन एक और रेट लगता बा मालिक जी हमारे गणवा दर्द करे लग रहा है हमार लड़वा दर्द कर रहा गणवा दर्द कर लो तो ऐसे फ्री के पैसा है हो 7000 रुपए दे महीना गणवा दर्द करा तो लड़वा दर्द करा तीसरा ने बोल रहे लेकिन ओ हां कुर्सी है ये तो नगीरा तुम्हारा गढ़ है बोल मालिक जी बोलो रेट बतावा ना कितना लेवा बताते हैं 6310 रुपए की छोटका आपको बचवा छोटका फिर अरे बयाना में पता जल्दी कैसे राजन तक कुछ ना लेना को तो जल्दी बोला है मालिक जी 6242 रुपए रेट है रहा है हां रेट है कुछ काम ना होता है ना रे उठ तेरा बहुत कौन दर्द कर लो बाजी अरे काम करा हां काम करा काम ना हो तो अरे 2500 देबो हमें कर उतार 2500 देबो तो अभी लेबो पैसा बता दुकान पर आइए बेच दी कुछ ना ना 2500 रुपए इसको देबो देंगे हम हाँ। 2500 में ना ना कर रहा भाई हमारे दिलवा अरे यारवा के बाद मान के तोरा तो तू ना बोला अरे तो इसम बॉडी गार्ड ना हो जिसम करावे बेचारा ना ले जैसे टकला मारा ले रस प्राइवेट ले दे दी बेटा
ना अरे 2500 में यार दे देना मालिक जी का, तू गरीब आदमी पैसे कहले है। ना दे रोदे चरावे चले जाओ। चलो भाई यही कहो मालिक जी। सब रखली से बॉडीगार्ड ऐसे बने आया कलुआ हो रे मंगल बोलो एक रंगा खासी ना भाई, तू एक दो देखा 7 रंगा 5 रंगा देख रंगा से कोई दिक्कत ना भयो खासी खासी हो भाई, एक रंगा रहता तो रंगा रहा है, लेना हो कि ना लेना इतना बोल। अरे लेना तो है ही है, तो लेना हो तो पैसा निकाल लेके जो पैसा तो वो दुकान पर आइया। हां लौड़वा पर आइया दुकान पर आइया। वैसे बोलो मालिक जी, लड़वा पड़ेगा। अरे तो लेना हो भूखा ना नहीं तू हो अखाने समय लिए लेना मन हो तो रखना लेना मन। हां ले दा, चला पैसा निकाल जल्दी निकाल पैसा रुपए निकालो जल्दी निकाल। कहने के लिए मालिक जी। करे ले लो ये मालिक जी हां पैसा गिरे वाला मालिक जी। तो यार ये बक तो करवावे नहीं। ये मालिक जी आइए दुकान पर पैसा गिर गिर लगा ले गया। अरे हम ना जेबी दुकान पर दुनिया तो हम तरह भाई हो, हम कहां से जेबी करा ये मालिक ये रहे था आइए दुकान पर तू ले लिया और ले पैसा। ना ले मैं सर ले भी ना खासी, आइए ना दुकान पर तू। ये माने हाँ। अकेले इधर लाइन बस छोड़ दे, मार पे दे जा। फिर तो अभी 10% कर ले लेना हो तुम दोनों तो कौची कौची बतिया हा। ये ना कर ले कि बेचना को तो बेच दो ना तो तेरा हो लोग अरे कल्याण। कहीं पैसा गिर के लेता जा आवा ये दुकान पर से लेके बाहर दिन तो लेके जाए वो ये खासी। बहन जी एक के बात के पहले लगा लो मत रे आइए दुकान पर हमारे लिए दुकान में है। अरे बहन जी अरे भाई तो मालिक दुकान पर मीट के बदल लाड़ तो हम चटा दे आओ, वहीं तो हमारे दुकान पर तो वहीं मीट का बदला तो हमें बता दे आओ। चैनल पे आप नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें और छोटा सा कमेंट कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।